दोस्तों आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग इस नई 100 सेंटीमीटर यानी 1 मीटर की टाइप सी रैप चार्ज केबल का। हम बात करेंगे इसकी चार्जिंग स्पीड का, क्वालिटी, परफॉर्मेंस, फिर इसकी मदद से हम अपने मोबाइल को लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके इसका डाटा ट्रांसफर स्पीड भी चेक करेंगे और अंत में इसका प्राइस और ये मैंने केबल कहाँ से मंगाया था और अगर आपको ये बाई करना चाहिए या नहीं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शैलेश और आपका टेक जंक्शन में स्वागत है। शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल के लिए नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और उस बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि हमारे आगे आने वाले सभी अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो यही है वो दोस्तों केबल जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। अनबॉक्स करने से पहले बॉक्स के ऊपर क्या कुछ डिटेल्स है प्रोडक्ट के बारे में उसके बारे में देखते हैं। तो आगे के साइड से आप अगर देखोगे तो यहाँ RSC पावर प्लस रैप टेस्ट चार्जर टाइप सी 100 mm लिखा हुआ है, हालांकि ये 100 सेंटीमीटर है। और यहाँ RSC पावर प्लस का ब्रांडिंग के बाद में यहाँ कुछ केबल के फोटोज, यहाँ कुछ नहीं है। बॉक्स के पीछे साइड अगर आप देखोगे तो यहाँ कुछ प्रोडक्ट के डिटेल्स जैसे कि प्रोडक्ट का नाम, मैक्सिमम रिटेल प्राइस जो कि है 999। हालांकि आप इसे कम ही प्राइस में परचेस कर सकते हो अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट से। उसके बाद में यहाँ मंथ एंड ईयर ऑफ इंपोर्ट, बाद में कंट्री ओरिजिन, उसके बाद में मॉडल नंबर, बाद में लेंथ अगर आप यहाँ देखोगे तो यहाँ इसके ऊपर 100 सेंटीमीटर लिखा हुआ है जो कि एक्चुअली होना चाहिए। नेट क्वांटिटी एक है और बाद में इंपोर्टेड डिटेल्स और यहाँ कुछ बार कोडिंग एंड ऑल। साइड में यहाँ देखोगे तो यहाँ फिर से डैश रैप चार्ज 30 का जो कुछ है लिखा हुआ है, आगे इस साइड भी। अगर नीचे के साइड यहाँ देखोगे तो यहाँ बार कोड है। तो फिलहाल इतना ही है बॉक्स के ऊपर प्रोडक्ट का डिटेल्स। तो चलिए इसे अभी अनबॉक्स करते हैं। अनबॉक्स करने के लिए आपको यहाँ ये काटना पड़ेगा। तो बॉक्स के अंदर से हमें ये कुछ कार्ड मिला है। तो इस केबल के साथ आपको एक वारंटी कार्ड देखने मिलेगा जो कि एक 6 मंथ्स का वारंटी है। और अगर आप पीछे यहाँ देखोगे तो यहाँ लिखा गया है कि अगर आप इस प्रोडक्ट में 1 ईयर का वारंटी चाहते हो तो आपको इस प्रोडक्ट के लिए रजिस्टर करना पड़ेगा। रजिस्टर करने का यहाँ कुछ प्रोसीजर दिया हुआ है जिससे कि आप इस QR कोड को स्कैन करके आराम से रजिस्टर कर सकते हो या फिर आप व्हाट्सएप पे इस नंबर पे हेलो करके सेंड करके रजिस्टर कर सकते हो। अगर आपको कुछ ज़्यादा डिटेल्स है तो यहाँ इनका कॉन्टैक्ट नंबर है या फिर ईमेल ID है जिसके थ्रू आप इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हो। फिलहाल इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं बॉक्स के अंदर। और तो कुछ है नहीं, लेकिन ये अपना प्रोडक्ट है। ये कुछ ऐसा आता है, इसको हम ऐसे पुश करके निकालेंगे। तो ये है केबल दोस्तों जो कि है 1 मीटर का यानी 100 सेंटीमीटर केबल है। केबल के वायर की क्वालिटी की बात करूँ तो लगभग सेम है जो हमारा OnePlus के साथ आता है केबल, उसी के लगभग सेम क्वालिटी का है। यहाँ इनका कुछ क्वालिटी मार्क ओके लिखा हुआ था, शायद वो निकला हुआ है। और ये है कनेक्टर, USB कनेक्टर। और इस साइड देखोगे तो आपको यहाँ टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देखने मिलेगा। तो ये था इसका अनबॉक्सिंग दोस्तों। इसको अभी हम जल्दी से जल्दी अपने मोबाइल पे कनेक्ट करके देखते हैं कितना टाइम लेता है 0 to 100% रिचार्ज होने के लिए। उसके बाद अपने मोबाइल को हम इस केबल के थ्रू लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके इसका डाटा ट्रांसफर स्पीड भी चेक करेंगे। तो बने रहिए इस वीडियो में अंत तक। तो चलिए दोस्तों, अभी हम इस केबल को अपने OnePlus मोबाइल को कनेक्ट करेंगे और देखेंगे चार्जिंग परफॉर्मेंस कैसा है, वाकई में ये डैश चार्जिंग करता है या नहीं। तो ये अपना ये OnePlus के साथ आया हुआ एडाप्टर है, इसी को हम यहाँ प्लग करेंगे। उसके बाद में ये मोबाइल अगर आप देखोगे तो ये पूरा 0 है, इसमें कोई चार्ज है नहीं बिल्कुल भी। ये देखो, ये फिर से शट डाउन हो गया, इसमें कोई चार्जिंग है नहीं। फिलहाल इसको कनेक्ट करता हूँ और तुरंत तो ऐसे ही स्टॉप वॉच स्टार्ट कर दूंगा ताकि हमें पता चलेगा कि कितना टाइम ले रहा है ये चार्ज होने के लिए 0 to 100%। देखो फिलहाल अभी 1% चार्ज है। ये डैश चार्जिंग का सिंबल
तो अभी आप यहाँ देख पा रहे हो ये अभी 1% है, जो कि एक्चुअली 0% था, अभी 1% हुआ है चार्ज। और देखोगे तो चार्जिंग रैपिडली भी लिखा हुआ है लॉक स्क्रीन पे। और वैसे ही मैं अभी यहाँ स्टॉप वॉच चालू कर दूंगा, ठीक है। तो अभी देखेंगे इसे कुछ ही मिनट में, अभी 0 to 100 कितने मिनट्स में हो जाता है चार्ज। फ़िलहाल मैं इस वीडियो को यहीं पॉज कर दूंगा और जैसे ही ये 100% के आसपास आएगा मैं वहाँ से शुरू करता हूँ। तो देखिए दोस्तों, अभी लगभग 25 मिनट्स हो गए और ये अभी चार्ज 60% दिखा रहा है। तो देखते हैं इसको 100% होने के लिए कितना टाइम लगेगा। और तो देखिए दोस्तों, अभी कुछ 55 मिनट हो गए और ये अभी बैटरी परसेंट 98% चार्ज हुआ है। हालांकि मैंने इसमें डाटा ऑन ही रखा था ऑल द टाइम चार्जिंग के, तो शायद इसकी वजह से थोड़ा भी कम ज़्यादा हो सकता है ऊपर नीचे। वैसे वन प्लस का जो केबल आता है, वन प्लस दावा करता है कि उसका केबल 0 to 60% 35 मिनट्स में चार्ज करता है। हालांकि हमारे केस में ये केबल के मदद से हमने देखा कि 25 मिनट्स में 0 to 60% हो गया था, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। उसके ऊपर अगर आप यहाँ देखोगे तो 98% अब लगभग हो गया है, 56 मिनट्स हो गए। तो देखते हैं इसको 100 होने के लिए कितना मिनट्स लगते हैं। तो दोस्तों ये अभी 99% हो गया है। तो अगर इसके बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो ये काफ़ी अच्छा क्वालिटी का वायर दिया गया है। इसका बिल्ड क्वालिटी भी ऑलमोस्ट सेम है जो वन प्लस मोबाइल के साथ जो चार्जर केबल आता है। और कंपैटिबिलिटी की बात करें तो ये आपको सभी वन प्लस मोबाइल के साथ कंपैटिबल है। तो ये देखिए दोस्तों, अभी ये 100% हो गया फुल चार्ज और मैं इसको बंद करता हूँ। तो ये आप यहाँ देख पाओगे कि ये 58 मिनट्स 42 सेकेंड्स लगे इसको पूरा चार्ज होने में। ये लगभग 1 घंटे में ही 0 to 100% चार्ज हुआ है, क्योंकि अगर आपने शुरू में देखा होगा तो ये 0 to 100 मतलब जब मैंने चार्ज करने की कोशिश की तो ये मोबाइल स्विच ऑफ था। तो इसको स्टॉप वॉच स्टार्ट करने में शायद एक या 1.5 मिनट का फ़र्क पड़ा होगा। तो उसके हिसाब से ये लगभग 1 घंटे में पूरा 0 to 100% चार्ज हुआ है। लेकिन एक अच्छी बात यह है कि ये 0 to 60% सिर्फ 25 मिनट्स में पूरा चार्ज हुआ है। हालांकि वन प्लस का जो केबल आता है उसका दावा करता है कि वो 0 to 60% 35 मिनट्स में काम करता है। तो चलिए दोस्तों, अब इस केबल की मदद से अपने मोबाइल को लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके डाटा ट्रांसफ़र स्पीड भी चेक कर लेते हैं। मोबाइल को कनेक्ट करना यहाँ और इसको मैं यहाँ लैपटॉप पे कनेक्ट कर दूँगा। उसके बाद में यहाँ USB फाइल ट्रांसफ़र मोड। तो आप देख सकते हो यहाँ मेरा अभी इंटरनल स्टोरेज डिस्प्ले हो रहा है। और यहाँ एक फ़ाइल कॉपी कर लेंगे। फ़िलहाल इसी फाइल को कॉपी करेंगे जिसका आप प्रॉपर्टीज़ देख सकते हो, 953 MB फाइल कुछ है। तो इसको मैं यहाँ कॉपी कर लेता हूँ और डेस्कटॉप में पेस्ट करता हूँ। तो देखते हैं इसमें कितना टाइम लगता है। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो, काफ़ी अच्छे स्पीड के साथ डाटा ट्रांसफ़र हो रहा है और 1 मिनट का टाइम रिमेनिंग दिखा रहा है। मुझे नहीं लगता 1 मिनट से ज़्यादा टाइम लिया हुआ है इसने अभी डाटा ट्रांसफ़र करने के लिए। तो आप अभी अंदाज़ा लगा सकते हो, 1 GB का फाइल अगर 1 मिनट में ट्रांसफ़र हो रहा है तो केबल का डाटा ट्रांसफ़र स्पीड भी काफ़ी अच्छा है। तो ओवरऑल बिल्ड की बात करें दोस्तों तो ये काफ़ी लगभग सेम है जो वन प्लस मोबाइल के साथ जो चार्जर डाटा केबल आता है, सेम बिल्ड क्वालिटी का है। और कंपैटिबिलिटी की बात करें तो ये सभी वन प्लस मोबाइल के साथ कंपैटिबल होना चाहिए जो डैश चार्ज सपोर्ट करता है। और इस केबल के साथ आप किसी भी मोबाइल को चार्ज कर पाओगे जो टाइप सी और डैश चार्ज सपोर्ट करता है। दोस्तों मार्केट में आपको इससे सस्ते क्वालिटी का केबल भी मिलेगा, लेकिन उसमें क्या है ना कि कुछ ही महीनों के यूज़ के बाद आप केबल में डिफेक्ट्स देख पाओगे, जैसे कि यहाँ से कनेक्टर यहाँ से ब्रेक होना या फिर यहाँ से कनेक्टर्स ब्रेक हो जाते हैं। कहना ये है कि ऐसे सस्ते क्वालिटी के वायर्स ज़्यादा ड्यूरेबल नहीं होते लंबे समय के रेगुलर यूज़ के लिए। तो इस प्रोडक्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, दोनों फ्लिपकार्ट और अमेज़ॉन का। तो आप वहाँ से चेक भी कर सकते हो और वहाँ रिव्यूज़ भी देख सकते हो। काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ आए हुए इसके।
वही रिव्यू सब पढ़ने के बाद मैंने ये ऑर्डर किया था और काफ़ी हद तक अच्छा आउटपुट मिला है मुझे। इसमें सिर्फ एक ही डिफरेंस है, OnePlus 6 के जो चार्जर केबल आते हैं और इसमें जो है नोटिसेबल है, जो कि है इस यहाँ OnePlus 6 के मोबाइल में अगर चार्जर में देखोगे तो वहाँ यहाँ डैश लिखा रहता है, जो कि ये इस केबल में अवेलेबल दिखता नहीं है, वरना आप इसमें ओरिजिनल और डुप्लीकेट कौन सा है कुछ जान ही नहीं पाओगे। तो अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। दोस्तों ये मैंने 400 रुपीज़ के प्राइस रेंज में बाई किया था अमेज़ॉन से, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से बाई कर सकते हो। तो आपको ये केबल बाई करना चाहिए या नहीं दोस्तों, देखिए मैंने अभी टेस्टिंग भी कर लिया, इसका डाटा स्पीड का ट्रांसफ़र भी चेक कर लिया, जो कि बहुत ही अच्छा डाटा ट्रांसफ़र स्पीड देता है, और चार्जिंग परफॉर्मेंस तो अभी आपने देख ही लिया है। और ये प्राइस रेंज में अगर आपको कोई चार्जिंग केबल 6 मंथ्स का वारंटी और 1 ईयर तक का एक्सटेंडेड वारंटी अगर आपको देता है तो आपको बिल्कुल इस केबल के साथ जाना चाहिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, और अगर आप इस चैनल के लिए नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकन को भी क्लिक कर देना, ताकि हमारे आगे आने वाले सभी अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना। धन्यवाद।